भाइयों, आपका स्वागत है मेरे चैनल के ऊपर। आई होप सब आप अच्छे होंगे, खुश होंगे। तो गैस आज की वीडियो में आपको ऐसी चीज़ दिखाऊंगा जो कि शायद आपने बजाई भी होगी गैस अपने बचपन में। तो लेके आया था मैं, कहीं मेले वगैरह से लेके आया था। तो इसको करना है अपन को इलेक्ट्रिक। तो वो कैसे होगा कैसे नहीं होगा वो मैं आपको बताता हूँ। पहले तो कैमरा आगे कर लेता हूँ मैं। तो गैस जैसे कि आप ये देख रहे हो, अपना ये भोपू है। तो इसको यहाँ से फूंक मारेंगे, बच जाएगा। दिखाता हूँ बजा के एक बार। आपको आवाज़ आ रही होगी। और गाइस ज़्यादा ज़ोर से बजा नहीं सकता क्योंकि बच्चा नीचे सो रहा है और वो अगर आ गया तो वीडियो बन नहीं पाएगी। तो गाइस आज की वीडियो में आपको यही करके दिखाऊंगा कि इसको इलेक्ट्रिक करना है, वो कैसे होगा कैसे नहीं होगा। उसके लिए थोड़ा दिमाग लगाते हैं और कोशिश रहेगी बन जाए। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो चलते हैं नीचे और सारा जुगाड़ करते हैं इसको कंप्लीट। तो गाइस पहला स्टेप अपना ये रहा। तो पाइप लगा दिया इसके अंदर, जैसे एयर प्रेशर हॉर्न होता है ना, वैसे लगा दिया। देखो अब सही से बजेगा। फूंक मारता हूँ, देखो सही बज रहा है ना। तो हल्का सा थोड़ा लूज है यहाँ से, तो इसको थोड़ा टाइट कर लेता हूँ टाई बेल्ट से। दिक्कत एक ये है कि इसको जोड़ूंगा कहाँ पे अब। तो आप देख रहे हो टाई बेल्ट अपनी, तो इससे पहले बांध देते हैं इसको। यार बंद क्यों नहीं रही? ऐसे बंधेगी क्या? हाँ ऐसे बंधेगी। ये हो गया यहाँ पे लॉक। सही से कर दूँ टाइट। हो गया सही से लॉक। इसको काट देते हैं। ये हो गया यहाँ से फ्री, एकदम सही से टाइट हो चुका है हैंग। और ये रहा अपना पाइप, मुंह पे लगाता हूँ मैं। सही से बज रहा है। अब इसका जुगाड़ करते हैं अपन इलेक्ट्रिक, जो इसको हवा दे सके। तो गैस वो रहा अपना जुगाड़, ये रहा। इससे करते हैं इसको कनेक्ट। तो अब ये कनेक्ट कैसे होगा, क्योंकि ये तो डायरेक्ट हो नहीं सकता इसके अंदर, क्योंकि हवा सारी बाहर आ जाएगी, लीक हो जाएगी हवा। तो इसका जुगाड़ ढूंढता हूँ अभी मैं कुछ सेकंड में। तो आपसे मिलता हूँ कुछ सेकंड बाद। ये है कि इसका कुछ काट पीट के बनाते हैं। तो इसको इन दोनों के बीच में कनेक्ट करेंगे अपन एक बोतल को। तो वो कैसे क्या होगी, अब वही चीज़ मैं आपको दिखाना है। तो करते हैं। तो पहले गाइस बोतल को कुछ कर लेता हूँ, जो मैं आपको दिखाता हूँ, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी, क्या फ़ायदा। तो हाँ जी गाइस, आप देख सकते हो सारा सेटअप कंप्लीट है। और ये रही अपनी बोतल का जुगाड़ जो कि मैंने ढूंढ लिया। और ये रहा अपना इसका ढक्कन का जुगाड़। तो लॉक करते ही पोंपो बजेगा। बस ये थोड़ी दिक्कत है लॉक लगाने में। तो गाइस पहले मैं इसका ढक्कन लगा लेता हूँ, जब मिलता हूँ आपसे। तो गाइस देख रहे हो आप, सारा मामला सेट है। ये रहा अपना एयर हवा जो देगा, ये रही बोतल, ये गया पाइप, यहाँ पे आ गया भोपू। तो सारा कनेक्शन कंप्लीट है। चला के दिखाऊं। देख रहे हो कितनी प्यारी आवाज़ आ रही है इससे। तो कैसे क्या वीडियो लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना मुझे। तो एक बार और सुन लो इसकी आवाज़। और गाइस कहीं से भी आवाज़ ही लीक वगैरह नहीं रही, क्योंकि मैंने इसको हल्का गर्म करके लगाया बोतल को, टाई बेल्ट भी लगा दी थी। तो बजाता हूँ एक बार और। अरे यार गिर क्यों रहा बार बार। चलो कोई दिक्कत ना, ये देखो। देख रहे हो कैसे क्या रिस्पॉन्स है इस चीज़ का। तो गाइस कैसी क्या वीडियो लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना मुझे। और एक सेकेंड। तो कैसी क्या वीडियो लगी गाइस प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना मुझे। और ये आइडिया आपको कैसा लगा प्लीज़ ज़रूर बताना मुझे। एक बटन सारा खेल स्टार्ट।
कैसे क्या लगी प्लीज़ ज़रूर बताना मुझे। और तो गाइस वीडियो करते हैं एंड। अगर आपको वीडियो थोड़ी बहुत भी अच्छी लगी हो, खासकर गाइस अपना ये देख के, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपको अलग अलग वीडियोस मिलती रहेंगी। तो वीडियो करते हैं एंड, बाय बाय।